छोटा सा पक्षी अपनी चोंच से समंदर का पानी निकाल रहा था। दूसरा पक्षी आया और बोला, भाई ये क्या कर रहे हो? पहला पक्षी गुस्से में बोला, इस समंदर ने मेरे बच्चों को डुबो दिया, अब मैं इसे सुखा दूंगा। दूसरा पक्षी हंसते हुए बोला, अरे तू इतना छोटा, ये विशाल समंदर, तेरा पूरा जीवन भी कम पड़ेगा। पहला पक्षी दृढ़ता से बोला, सलाह मत दे, साथ दे। बात फैली और एक एक कर हजारों पक्षी जुट गए। सब एक स्वर में कहने लगे, सलाह नहीं, साथ चाहिए। ये देख भगवान विष्णु का वाहन गरुड़ भी वहाँ जाने को तैयार हुआ। विष्णु जी बोले, गरुड़ तुम गए तो मेरा काम रुक जाएगा, और वैसे भी क्या इतने पक्षी मिलकर समंदर सुखा पाएंगे? गरुड़ ने जवाब दिया, प्रभु सलाह नहीं, साथ चाहिए। अंत में जब विष्णु जी स्वयं समंदर सुखाने पहुंचे, समंदर डर गया। उसने तुरंत उस पक्षी के बच्चों को लौटा दिया। संदेश, सलाह देने से काम नहीं बनता।